मौसम मौसम था सुहाना बड़ा मौसम। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी मेरी तरह बारिश का सीज़न बहुत पसंद है पर इस सीज़न में होने वाले कोल्ड कफ फीवर बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो आज मैं आपको एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन बताने वाली हूँ जो रेनी सीज़न में होने वाले कोल्ड कफ से आपको प्रिवेंट भी करेगी, अगर भीगने की वजह से आपको हो गया है तो क्योर भी करेगी। मेडिसिन का नाम है डल्कामारा 30। तो अगर आपको एज अ प्रिवेंटिव इसको लेना है तो 2 ड्रॉप्स डायरेक्टली ऑन टंग आप ले सकते हैं कहीं भी बारिश में निकलने से पहले। और अगर आपको कोल्ड कफ हो गया है तो डल्कामारा 30 के 2 ड्रॉप्स डायरेक्टली ऑन टंग आपको दिन में 3 बार लेने। ये मेडिसिन आप अपने बच्चों को भी एज अ प्रिवेंटिव दे सकते हैं। अगर 10 साल से छोटे बच्चे हैं तो आपको 1 ड्रॉप डायरेक्टली ऑन टंग उनको देना है। अगर उनको भी कोल्ड कफ हो गया है तो 1 ड्रॉप दिन में 3 बार आप उनको दे सकते हैं। तो रेन को एंजॉय कीजिए।